only eating my sister's favorite food for the whole day and it is part 3. लेट्स गो। देखो शुरुआत होती है पाव भाजी से। अब देखो स्ट्रीट फूड में ये हमारा बहुत ही ज़्यादा फेवरेट है और हम बचपन में भी बहुत खाया करते थे। और तो हम गए वही जगह जहाँ पे हम बचपन में भी जाया करते थे पापा के साथ, और ये बहुत ज़्यादा टेस्टी थी और उनकी तो फेवरेट है ही। फिर उसके बाद मैंने उनको ट्राई कराया मेरा फेवरेट वॉफल। अब देखो ये वॉफल उनका भी फेवरेट है और मेरा भी, और बट यहाँ का स्पेशली ट्रिपल चॉकलेट वॉफल बहुत ज़्यादा टेस्टी था, उनको अच्छा भी लगा। फिर उसके बाद मैंने भी ट्राई किया। अब उनके हाथ से खाने पे इसका टेस्ट और भी ज़्यादा बढ़ गया था एंड दैट वाज सो गुड। फिर उसके बाद हमने पिया गन्ने का जूस। अब देखो ये हम दोनों का फेवरेट है, उनका भी और मेरा भी। अब सिमिलरिटीज़ तो बहुत है। फिर इसके बाद लास्ट एंड विद किट कैट। ओके चलो बाय, डोंट फॉरगेट टू सब्सक्राइब, बाय।